क्या मेरी तरह आपका भी स्वीट कॉर्न खाने का मन कर रहा है? मेरा तो बहुत मन कर रहा है, क्योंकि मेरे पास स्वीट कॉर्न एकदम ताजे मीठे मीठे पड़े हैं। तो क्यों ना मार्केट जैसा कॉर्न घर पे बना के खाया जाए, बाहर भी ना जाना पड़े और वही टेस्ट घर पे मिल जाए। यारा तेरे सदके इश्क सिखा, मैं तो आई जग तज के इश्क सिखा।